अभी अभी एक खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि गोविंदा को गोली लगी है। दैनिक भास्कर के मुताबिक बॉलीवुड एक्टर गोविंदा के पैर में गोली लगने से घायल हो गए हैं। उन्हें खुद की पिस्टल से चली गोली लगी है। यह घटना मंगलवार सुबह करीब 4:45 पे हुई। गोली लगने के बाद उन्हें तुरंत हॉस्पिटल ले जाया गया। ऑपरेशन करके उनके पैर से गोली निकाल ली गई। एक्टर गोविंदा फिलहाल खतरे से बाहर हैं। दिए इंटरव्यू में डीसीपी दीक्षित गेडाम ने बताया कि जिस समय घटना हुई उस समय गोविंदा घर पे अकेले थे। उनके पास एक लाइसेंसी रिवॉल्वर है। रिवॉल्वर से गलती से गोली चली जो उनके पैर पे लगी। इस मामले से जुड़ी कोई शिकायत दर्ज नहीं करवाई गई क्योंकि इस मामले में कोई ऐसी चीज हुई ही नहीं कि जिससे केस दर्ज किया जाए। दैनिक भास्कर के करीबी सूत्रों के अनुसार गोविंदा को अपनी रिवॉल्वर साफ करते हुए मिस फायरिंग से गोली लगी। मुंबई पुलिस ने मौके पर पहुंचकर उनकी रिवॉल्वर जब्त कर ली और उन्हें हॉस्पिटल ले गए और उनका इलाज हुआ।